माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। तो यहाँ मॉर्निंग का टाइम है और मैं बालकनी में आई थी। देव प्लांट्स को देख के ना काफ़ी खुशी मिलती है। इतने अच्छे प्लांट्स हो रखे हैं ना रेनी सीजन में। एंड पार्क में बहुत सारे लोग अभी एक्सरसाइज कर रहे थे और मैं यहाँ पे अपने लिए गुनगुना वाटर कर रही थी। बिकॉज अभी जो है ना वेदर थोड़ा सा आप लोग को भी पता है, कभी तो ठंड हो रहा है, कभी गर्मी हो रहा है। तो अभी जो है ना मैंने थोड़ा सा मॉर्निंग में गुनगुना वाटर लेना ही स्टार्ट कर दिया है। और थोड़े बहुत अभी मुझे कोल्ड भी हो रहे थे तो इस वजह से, और मैं बालकनी में ही खड़े होके पानी पी रही थी और लोगों को देख रही थी। ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी तो बहुत अच्छा वेदर होता है इस टाइम में। पानी पीने के बाद ना मैं आ गई थी रूम में और अब मैं रूम की करूँगी क्लीनिंग। झाड़ू लगाना है मुझे और आज मैं अभी पोछा नहीं लगाऊंगी, सोच तो रही हूँ, बट झाड़ू लगाने के बाद देखती हूँ पोछा लगाती हूँ या नहीं लगाती हूँ। तो सबसे पहले तो मेरा टारगेट होता है कि जो भी चीज़ें इधर उधर रखी हुई हैं ना उनको उनकी जगह पे अरेंज करना, सो दैट उसके बाद ही झाड़ू लगाने में सही लगता है। अदरवाइज क्या है ना कि रूम ऐसे बिखरा हुआ हो और अगर आप झाड़ू लगा ले तो भी ऐसा लगता है कि आपने झाड़ू पोछा नहीं किया है रूम में। तो यहाँ पे मैं सारे सामान को अरेंज कर रही थी और ये जो छोटा सा बॉक्स है ना उसमें मैंने मेडिसिन रखी है। तो मुझे कफ एंड कोल्ड जैसा लग रहा था तो मैंने सीना रेस्ट लिया। एंड उसके बाद जो है फिर नाइट में लिया था, फिर मैंने अभी मॉर्निंग में नहीं लिया और वहीं पे रखा हुआ था तो फिर मैंने उसे रख दिया। और यहाँ पे नोटबुक जो है एक बच्चे का है तो मैंने टेबल पे ही रखा था कि अगर उस मतलब आना चाहे तो आ करके ले जा सकता है। मॉर्निंग में भी समटाइम्स ऐसा होता है कि जो बच्चे अपनी नोटबुक भूल जाते हैं ना तो स्कूल जाने से पहले लेने आ जाते हैं, तो इस वजह से मैंने टेबल पे ही रख दिया था। और यहाँ पे मैं अब अपने रूम में लगा रही हूँ झाड़ू। संजू जो है जग चुके हैं और फ्रेशन अप वगैरह हो रहे हैं। मेरा बेटा जो है अभी सो रहा है। और यहाँ पे मैं आटे में डाल रही हूँ थोड़ी सी सॉल्ट, उसके बाद डालूँगी अजवाइन और यहाँ पे मैं अजवाइन एंड सॉल्ट डाल करके फिर आटा को गूँनूँगी। बिकॉज आज मैं बनाने वाली हूँ सत्तू के पराठे। काफ़ी दिन हो चुके हैं और मैं लेकर के आई थी बट मैंने बनाया नहीं था पराठे। तो मैंने सोचा कि चलो आज सिंपल से पराठे ही बना लेती हूँ एंड टोमेटो वगैरह के मैं चटनी बना लूँगी। तो बस इस वजह से ही ना आज मेरा थोड़ा काम आसान था। और इस टाइप की जब कुकिंग करो ना तो बर्तन भी बहुत कम गंदे होते हैं। जैसे मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा काम करने का मन ना होना तो सिंपल से ऐसी कुछ चीज़ें बना लेनी चाहिए। यहाँ पे हस्बैंड जो है फ्रेशन अप वगैरह होके आ गए थे। तो मॉर्निंग में ना जैसे पानी पीने के बाद आफ्टर देन वो एक गार्लिक खाते हैं। मॉर्निंग में ना खाली पेट अगर गार्लिक खाते हैं तो इसका बहुत बेनिफिट होता है। शुगर की प्रॉब्लम थोड़ी कम हो जाती है। मैं भी समटाइम्स खाती हूँ। एक बार जब मैंने खाया था ना तो स्टार्टिंग में मुझे वोमिटिंग जैसा होने लग गया था तो फिर मैंने कुछ दिनों तक नहीं खाया था। उसके बाद फिर बीच बीच में मैं नहीं खाती हूँ, कभी कभी खा भी लेती हूँ। तो मेरा रेगुलर का नहीं है बट हस्बैंड जो है ना डेली खाते हैं। अब आटा तो गूँध लिया था मैंने, फिर रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए सो दैट और भी अच्छा हो जाए। आटा गूँधने के बाद थोड़ी देर अगर छोड़ दो ना तो बहुत अच्छी रोटियां बनती हैं और पराठे तो बनते ही हैं। मैंने ले लिया था हम लोगों के अकॉर्डिंग जितना 3 लोग खा सकते थे। और उसके बाद मैंने ऑनियन लिया है। ऑनियन को चॉपर में चॉप करूँगी बिल्कुल बारीक बारीक सा। और इसे सत्तू में मिक्स कर दूँगी। उसके बाद जो है और भी चीज़ें जैसे अजवाइन
इसमें थोड़ा-सा खट्टापन आने के लिए ना इसमें नींबू भी डाला जाता है और इसमें ऊपर से थोड़ी-सी सरसों की ऑयल कच्चा जो होता है ना वो भी डाल सकते हैं। बट मैंने वो नहीं डाला, मैंने थोड़ा-सा पानी डाल दिया सो दैट जब पराठों में इसे फ़िल करते हैं ना तो ये मतलब पराठे फटते नहीं हैं। अगर पानी इसमें थोड़ा-सा डाल दो तो फिर सही अच्छे से बनते हैं। और पता है यहाँ पे मुझसे एक बहुत बड़ी ब्लंडर मिस्टेक हो गई थी। मैंने सारे मतलब स्टफ़ तो रेडी कर लिए थे और मैंने सोचा था कि आयु के लिए पराठे बना करके फिर मैं इसमें अपने लिए मिर्च डाल दूँगी और हस्बैंड के लिए। बट फिर मुझे याद ही नहीं रहा और मैंने सारे पराठे विदाउट मिर्च ही बनाए। बट हाँ, मैंने ना चटनी बना दी थी और वो काफ़ी टेस्टी बनाई थी और तीखी भी। तो इस वजह से उसके साथ जो है ना हम लोगों ने खा लिया और पता नहीं चला बहुत ज़्यादा कि तीखा है या नहीं है। यहाँ जो मैं पराठे बना रही हूँ ना स्क्वायर शेप के बना रही हूँ। गोले भी बनते हैं एंड राउंड वाले भी और स्क्वायर शेप के भी बनते हैं। तो यहाँ पे अगर रोटी जैसा बेल करके एंड फिर उसमें स्टफ़ फिल करके तो स्क्वायर शेप के बना सकते हैं। अदरवाइज अगर पहले ही स्टफ़ फिल कर लो तो फिर तो सर्कल वाले ही बनते हैं, राउंड। तो उसके बाद ना मैंने पहले अपने बेटे के लिए ही पराठे बनाए थे घी वाले और उसके बाद जब वो स्कूल चला गया था तब मैंने पराठे बनाने स्टार्ट किए थे। और जब मेरा काम पहले हो जाता है ना, जैसे मैं हस्बैंड के लिए भी अगर रोटी बना लेती हूँ और टी अगर हम लोग रख देते हैं तब मैं भी चली जाती हूँ आयु को छोड़ने के लिए स्कूल। बट अभी कुछ दिनों से ना मैं नहीं जा रही उसको छोड़ने के लिए। जब हस्बैंड जाते हैं तो उनके जाने के बाद मैं अपना थोड़ा बहुत काम कर लेती हूँ, बिकॉज़ जुम्बा क्लासेस जाना होता है ना, तो मुझे लगता है कि मेरा जाने से पहले जितना मैक्सिमम काम निपट सके घर का वो हो जाए, सो दैट आने के बाद मैं रिलैक्स करूँ एंड अपनी जो स्टडी करना है या फिर कुछ और भी काम करना है अपने लिए, वीडियो एडिट करना है, तो वो सब मैं कर सकूँ। घर का कोई भी काम ना हो, एक दो रहे तो कोई बात नहीं है। तो इस वजह से ही मैं ट्राई करती हूँ कि मैक्सिमम मेरा काम हो जाए। पराठे बनाने के बाद मैं आ गई थी यहाँ पे अपने बेटे को जगाने और मॉर्निंग में ना उसे मेरे से ही जगने में मज़ा आता है, बिकॉज़ मैं क्या करती हूँ उसे हँसाती हूँ। और सच में अगर मॉर्निंग में बच्चा नहीं जग रहा है ना तो इसे ऐसे अगर आप जगाओगे ना तो
हंसते हुए जगेगा। और फिर और मम्मी यहाँ पे मैं बनाने जा रही हूँ चटनी। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी आयु पापा के साथ स्कूल गया। आजकल ना मेरा मन नहीं होता है स्कूल छोड़ने जाने का, क्योंकि मैं फिर आते ही काम में लगना पड़ जाता है, तो मैं थोड़ी सी टायर्ड फील करती हूँ। तो मैं सोचा कि चलो कोई बात नहीं, वही छोड़ करके आ जाएंगे, फिर लेने तो मैं जाती हूँ। मुझे बनाने हैं सत्तू के पराठे हस्बैंड के लिए और अपने लिए, और फिर टमाटर की चटनी। लाओ लो मेरा बस मोबाइल गिलाओ। ज़्यादा डांस कर लिया। तो यहाँ जुम्बा क्लासेस करते करते ना हम लोग बरसों रे मेघा मेघा पे डांस कर रहे थे, और करते करते बारिश भी इतनी मस्त हो गई कि वैसे तो एक्सरसाइज करने के जस्ट बाद जो है बारिश में या पानी में नहीं भीगना चाहिए। इस वजह से मैंने तो भाई अम्ब्रेला ले लिया था, और मतलब बॉडी पे थोड़ी बहुत छींटे आए, बट मैंने नहाया नहीं। और ये दोनों जो है मेरी फ्रेंड्स, इन लोगों ने नहाया, फिर उसके बाद ना इनके सर में पेन भी होने लग गया था, ये बता रही थी। बट मैं आने के बाद जो है ना फिर मैंने नहाया, वो भी वार्म वाटर से, तो मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई। मुझे थोड़ा सा कोल्ड था ना, तो मैं डर रही थी कि कहीं मुझे फिर से ना हो जाए, बिकॉज थोड़ी बहुत तो मैं भीगी गई थी। आजकल ना मैं इस तरीके से टी पी रही हूँ, ये ओनली टी लवर के लिए है, उन्हें ही अच्छा लगेगा अगर वो टी पी करके और बिल्कुल हेल्दी रहना चाहते हैं कि जैसे कि कोल्ड एंड कफ ना हो। तो अगर थोड़ा सा भी आपको लगे ना, तो आप इस तरीके से टी बना करके पी सकते हैं। सबसे पहले पानी लिया, और उसके बाद जो है उसे गैस चूल्हे पे रख दिया था। एंड आफ्टर देन मैंने तुलसी के पत्ते लिए थे 4-5 लीव्स, 3 लौंग लिए थे मैंने, एंड अदरक ले लिया था। और अब इसे देखो मैंने पानी में डाल दिया है, और थोड़ी देर इसे जो है इसी तरीके से इसमें पानी में उबाल आने देते हैं, पानी को बॉयल होने देते हैं, और अच्छी तरह से इसमें मिक्स होने देते हैं। तीन मिनट के बाद मैंने इसमें चाय पत्ती डाल दिए थे, और लास्ट में जो है मैंने मिल्क इसमें डाले थे। अब जो है आराम से टी को कुक होने देते हैं। और 1-2 दिन से मैं सोच रही हूँ कि चना और मूंग का जो दाल है ना उसे मैं भिगोऊंगी, बट भूल जाती हूँ। तो अभी मुझे याद आया, तो मैंने अभी सोचा कि चलो नाइट का वेट नहीं करती हूँ, अभी इसमें पानी डाल करके रख देती हूँ। जब भी याद आना तो कर देना चाहिए, अदरवाइज़ जो है माइंड से स्किप हो जाता है। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही, तो मैंने इसमें फटाफट से पानी डाल करके और रख दिया। उसके बाद जो है टी अपना कुक हो रहा है। अभी फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होने लग जाए तो अपनी बॉडी का ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है। तो मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ले रही हूँ अपने लिए, 4 बादाम लिए हैं एंड किशमिश, और ये मैं खाऊंगी। और सच बताऊँ, मेरा ना जो कोल्ड एंड कफ लग रहा था वो बिल्कुल सही हो गया मुझे। मैंने 3 टाइम्स मेडिसिन खाया था, उसके बाद मुझे ज़रूरत नहीं पड़ी। और नहीं तो ये वाली अगर टी मैं नहीं पीती ना, तो मेरा 4-5 डेज तो ऐसे लग ही जाता है ठीक होने में। तो मुझे इस बार तो सूट किया था। समटाइम्स जो होता है ना, घरेलू जो नुस्खे होते हैं वो काम कर जाते हैं स्टार्टिंग डे पे, बट जैसे ही वो इंक्रीज हो जाते हैं ना, फिर तो बिल्कुल भी सूट नहीं करते जब तक मेडिसिन वगैरह प्रॉपर ना लो। मैंने सिर्फ एक ही मेडिसिन ली थी और उससे सही हो गया था, और साथ के साथ मैं अपने घरेलू नुस्खे भी कर रही थी। तो चलिए, यहाँ पे जो है ना मेरा टी हो गया है रेडी, और अब मैं टी लेकर के बैठ गई थी पीने के लिए।
साथ में मैंने जो है ना अपना नेल पेंट तो रिमूव कर लिया था कल ही, बट नेल पेंट मैंने नहीं लगाया था। तो मैं सोच रही थी कि आज मेरे पास टाइम है तो मैं नेल पेंट भी लगा लेती हूँ। यहाँ पे जो टी है ना थोड़ा सा हो रहा है ठंडा, थोड़ा सा कोल्ड होने देते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं बट थोड़ा सा, बिकॉज बहुत ज़्यादा अभी गर्म है। और तब तक मेरा जो है नेल पेंट भी अप्लाई हो जाएगा। और देखो काफ़ी अच्छा लग रहा था मुझे तो। और उसके बाद अब मैं बैठ कर के आराम से टी पीऊँगी, और मोबाइल वगैरह कुछ नहीं लिया, मैंने ओनली रिलैक्स होकर के टी को एंजॉय किया। और उसके बाद जो है ना नहाने के बाद, एक्सरसाइज करके नहाने के बाद फिर टी पियो बैठ कर के आराम से, तो मतलब बहुत ज़्यादा ही सुकून मिलता है सच में। हे एवरीवन, गुड आफ्टरनून, हाउ आर यू गाइज? आई होप ऑल आर गुड। तो अभी वेदर ना काफ़ी अच्छा हो रहा है और हम लोग जुम्बा क्लासेस कर रहे थे, और उसके बाद इतनी मस्त बारिश हुई, बहुत मज़ा आया। फिर आने के बाद मैंने टी वगैरह ली, और अभी भी वेदर कभी बारिश का हो रहा है, कभी थोड़ी देर के लिए धूप निकली थी, और अभी भी मस्त हवाएं चल रही हैं। सच में अभी का वेदर बहुत अच्छा हो रहा है ना सारी जगह।